क्या बोलना चाहेंगे? मैं तो बिल्कुल रिलैक्स हूँ। अच्छा। बहुत बढ़िया रहा मेरे लिए तो ट्रीटमेंट। जी। अब फिट मेरा है सर? ये पूरा पेन था, सोते नहीं बनता था अब, लेकिन मैं 3-4 सेशन हुए मेरे, अब आप मैं फिट है? रिलैक्स हूँ बिल्कुल एकदम। क्या बोलना चाहेंगे वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सर? मतलब अगर आपको इस तरह से किसी को भी समस्या हो तो आप इस ट्रीटमेंट को हर हाल में लें। चलिए। आपके जो नसों हड्डियों के बीच में गैप हैं वो भी अलाइनमेंट प्रॉपर हो जाते हैं कम ठीक से है। कम। ठीक है और सर। फ्यूचर के लिए लाइफ कम से कम आपकी सुरक्षित है। ठीक है सर, थैंक यू।